दवाई लेने से पहले ट्राई करो ये रोस्टेड लेमन रेमेडी। एक छोटा सा नींबू और इतने सारे हेल्थ बेनिफिट्स। इसमें विटामिन सी होता है जो इम्यूनिटी को नेचुरली बूस्ट करता है और मानसून के सीजन में कोल्ड, कफ और सोर थ्रोट को सूद करता है। नौजिया और जी मचलने में तुरंत रिलीफ मिलता है, डाइजेशन स्मूथ हो जाता है और ब्लोटिंग भी कम हो जाती है। ये बच्चों का वीक एपेटाइट इंप्रूव करता है और ट्रैवल सिकनेस में भी हेल्पफुल है। बेस्ट रिजल्ट्स के लिए इसे 3 दिन तक रेगुलर यूज करो। अगर बच्चों को देना हो तो हनी मिलाकर पिलाओ एंड अडल्ट इसे डायरेक्टली इस तरह से चूस लें। सिंपल, सेफ और घर का ट्रस्टेड नुस्खा एक बार जरूर ट्राई करो और बताओ कैसा लगा।